उल्हासनगर मध्ये मालक आणि कामगार यांच्यामध्ये किरकोळ कारणावरून वाद झाला या वादातून मालकावरच कामगाराने जीवघेणा हल्ला केल्याची घटना समोर आली आहे ही संपूर्ण घटना सीसीटीव्ही कॅमेरात कैद का झाली कॅम्प नंबर पाच परिसरात गांधी रोड येथील हॉली फॅमिली हायस्कूल समोर नदीम शेख यांचा एम्ब्रॉयटरीचा कारखाना आहे सोमवारी सकाळी मालक नदीम शेख आणि त्याचा कामगार नितीन यादव यांच्यात शाब्दिक वाद निर्माण झाले होते संध्याकाळी नितीन यादव यांनी त्याचा भाऊ बादल यादव याला सोबत घेऊन नदीम शेख यांच्यावर कारखान्यात घुसून हल्ला केला आहे या हल्ल्यात नदीम शेख हा जखमी झाला असून उपचारासाठी रुग्णालयात दाखल करण्यात आले आहे ही संपूर्ण घटना सीसीटीव्ही कॅमेऱ्यात कैद झाली असून हिलंड पोलीस ठाण्यात गुन्हा दाखल करण्यात आला आलाय सुरुवात थोडा कारीगर कारीगर आहे अमल के कारखाने में नितीन नाम का तो उससे थोडा माल के चक्र में बहस हो गया बहस होने के बाद वो तो चला गया मालूम नहीं था कि ऐसा होगा फिर वो अचानक शाम को सात बरबर साढ़े साढ़े सात बजे के आसपास आया आते ही छः लोगों का साथ लेके आया था चार, लो, चार लोग चार पांच लोगों का मुंह पे कपड़ा था जिससे मेरा बहस जि, हुआ था और उसका भाई भी आया था दोनों के मुंह पे कपड़ा नहीं था उन्होंने डायरेक्ट आते ही हमला कर दिया और दस मिनट के अंदर मार मार के फरार हो गए फिर बाद में पता चला कि मेरा खून ज़्यादा ब्लीडिंग ज़्यादा हो रही है तो फिर ऑटो में डाल के सेंट्रल हॉस्पिटल लाया गया मारने वाले छह से, से आठ लोग थे उनको उसमें से सिर्फ दो लोगों को जानता हूं मैं एक नितिन नाम का हम लोग के साथ काम करता है और उसका भाई एक बादल यादव है नितिन यादव और बादल यादव ये दोनों थे मेन यही दोनों है बाकी छह लोग उसके सा, साथीदार थे शराब पी के आए थे छह के आठ के आठ लोगों ने शराब पी के आए थे और डायरेक्ट हमला कर दिया उन्होंने मैं काम कर रहा था डायरेक्ट हमला कर दिया ब्यूरो रिपोर्ट न्याय दरबार उल्लासनगर